بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس الصحة والفراغ او كما قال عليه الصلاة والتسليم میرے دینی اور ایمانی بھائیو ہم سب جانتے ہیں کہ دن اور رات میں اللہ رب العزت کی طرف سے ہم پر بے شمار نعمتوں کی بارشیں ہوتی ہیں۔ ہر آن، ہر گھڑی، ہر لمحہ، ہر وقت مسلسل بارشوں کی طرح ہم اللہ رب العزت کی نعمتوں سے لطف اٹھا رہے ہیں۔ صبح سے لے کر شام تک، شام سے لے کر صبح تک ہم اللہ رب العزت کی نعمتوں کو استعمال کر رہے ہیں۔ اگر ہم اپنے جسم کے اندر دیکھتے ہیں تو اللہ نے ہمیں آنکھ، کان، ہاتھ، پاؤں، یہ سب ایسی نعمتیں عطا کی ہے کہ اگر ان میں سے ایک نعمت بھی ہم سے چھوٹ جائے یا ہم کسی ایک نعمت سے محروم ہو جائے تو ہماری زندگی مشکل سے مشکل ترین ہو جائے گی، اور اس نعمت کو حاصل کرنے کے لیے ہم چاہے کتنے بھی پیسے برباد کر دیں اور کتنے بھی پیسے خرچ کر دیں، جیسی نعمت اللہ کی طرف سے ملی تھی دوبارہ ایسی نعمت کا ملنا مشکل ترین ہو جائے گا۔ اس لیے میرے بھائیو اللہ رب العزت کا شکر ادا کرنا میری اور آپ کی ذمہ داری میں آتا ہے۔ اعملوا آل داود شکرا وقلیل من عبادی الشکور۔ اللہ رب العزت انسانوں کو یہ حکم دے رہے ہیں کہ اے داؤد علیہ السلام کی قوم، آپ شکر بجا لائیے، اور میرے بندوں میں شکر گزار بہت کم ہے۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جب کوئی بندہ ہم سے پوچھتا ہے کہ کیسے ہو تو ہم اپنی زبان سے کہہ دیتے ہیں الحمدللہ، اللہ کا شکر ہے، یہ بھی اچھی بات ہے۔ لیکن میرے بھائیو آپ کلام مقدس کی اس آیت کو دیکھیے، اس کو سمجھنے کی کوشش کیجئے گا۔ اللہ رب العزت نے یہ نہیں کہا کہ اے داؤد علیہ السلام کی قوم آپ شکر کو کہیے، شکر کو کہنے کا حکم نہیں دیا گیا ہے بلکہ شکر کو بجا لانے کا کہا گیا ہے۔ یعنی اللہ رب العزت کی طرف سے جو نعمتیں آپ کو میسر ہوئی ہے آپ اس کو اللہ کی اطاعت میں گزاریے، اطاعت میں استعمال کیجئے۔ خالق نے جن کاموں کے کرنے کا حکم دیا ہے ان کاموں کو کر گزریے، اور جن کاموں سے روکنے کا کہا ہے، جو رک جانے کو کہا ہے اس سے رک جائیے۔ لیکن آج ہم اللہ کی نعمتوں کو استعمال کرتے ہیں، لیکن ان نعمتوں کو استعمال کرنے کے بعد میری اور آپ کی زندگی کی شب و روز اللہ کی اطاعت کی طرف نہیں آ رہے ہیں، اور اللہ رب العزت کو یہ چیز بہت ناپسند ہے۔ اللہ ایسے بندوں کو پسند کرتا ہے جو شکر بجا لائے، اور ایسے بندوں کو ناپسند کرتا ہے جو شکر کی دولت سے محروم ہو۔ اور اللہ رب العزت شکر گزاری کی توفیق مل جاتی ہے کسی کو تو اس کو مزید عطا کرتے ہیں، اور جب کوئی شکر گزاری کی توفیق سے محروم ہوتا ہے تو اللہ پھر ایسے بندوں کی پکڑ بھی کرتا ہے۔ لئن شکرتم لَأَزِيدَنَّكُمْ، اگر شکر کرو گے تو ہم آپ کو مزید دیں گے۔ وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ، اگر آپ ناشکری کرو گے، اور ناشکری اور ظلم کا سب سے بڑا درجہ یہ ہے کہ آدمی اللہ ہی کا انکار کر دے تو پھر اللہ کی پکڑ بھی آتی ہے میرے بھائیوں۔ اس لیے ہم اللہ رب العزت کی نعمتوں کو صحیح طور پر استعمال کرنے والے بن جائے، یہ اس وقت کی بہت بڑی ضرورت ہے۔ اس وقت میں آپ حضرات کے سامنے دو نعمتوں کے بارے میں بتلانا چاہتا ہوں کہ دو نعمتیں کس قدر عظیم ہیں، اور ہم اس دو نعمتوں کے باب میں کس قدر غفلت میں پڑے ہوئے ہیں اس کا ہم اندازہ نہیں لگا سکتے۔
अल्लाह के रसूल खुद फरमाते हैं, नेमतानी मगबूनन फीहिमा कसीरुम मिनन नास अस्सिहतु वल फराग, कि दो नेमतें अल्लाह की तरफ से ऐसी दी गई है कि जिस बाब में बंदे धोखे में पड़े हुए हैं, अक्सर लोग इसमें धोखे में पड़े हुए हैं और इसका वो अंदाजा नहीं लगाते हैं, उसको अहमियत नहीं देते हैं। वो दो चीजें अस्सिहतु वल फराग, तंदुरुस्ती, और दूसरा फारिग होना, आदमी का बहुत बिजी और मशगूल न होना। आज अल्हम्दुलिल्लाह हम में से अक्सर लोग यहां तंदुरुस्त बैठे हुए हैं, लेकिन आप अंदाजा लगाइए कि मेरी और आपकी तंदुरुस्ती इस वक्त कहां खर्च हो रही है। हम सेहतमंद है, ताकतवर है, लेकिन अल्लाह की इताअत की तरफ तो नहीं आ रहे हैं। हमारी ये तंदुरुस्ती, ये हमारा सेहतमंद होना, ये हमको सुबह की नमाज के लिए भी आमादा नहीं करता, अल्लाह के दूसरे जो हकूक है उसको अदा करने के लिए भी हम तैयार नहीं होते हैं, और बंदों के जो हकूक है वो भी हम अच्छी तरह अदा नहीं करते। मेरे भाइयों, इस तंदुरुस्ती को मामूली न समझिएगा। अगर आपके हाथ सलामत है, आपके पांव सलामत है, आप सुबह में अच्छी तरह सुबह कर, आप जब सुबह होती है तो बगैर किसी बीमारी के आप सुबह करते हैं, और जब आप आसानी के साथ बगैर किसी दवाई लिए हुए रात को आराम से सो जाते हैं, तो इसको मामूली न समझिएगा। इसलिए कि आपके साथ रहने वालों में हजारों लाखों लोग ऐसे आपको मिल जाएंगे जो सेहतमंदी के साथ सुबह नहीं करते, और उनको जब सोने की नौबत आती है तो बगैर नींद की दवाई लिए हुए उनको नींद नसीब नहीं होती है। मेरे भाइयों, ऐसे जमाने में कि नौजवानों को नींद नहीं आती, ऐसे जमाने में कि नौजवान ऐसी ऐसी मोहलिक बीमारी में मुबतला है कि उनके आगे की जिंदगी की कोई गारंटी नहीं है, अगर ऐसे जमाने के अंदर भी मेरे और आपके खालिक और मालिक ने आपको बीमारियों से महफूज रखा है, तो उस खालिक के दर पर जाइए और रोजाना उसके सामने सजदे शुक्र बजा लाइए कि खालिक तेरा ये एहसान है कि लाखों करोड़ों ऐसे बंदे मेरे जैसे हैं जो बीमारी के अंदर मुबतला है, जिनकी सुबह और शाम का कोई भरोसा नहीं है, लेकिन ऐसे खतरनाक माहौल के अंदर भी आपने मुझे बीमारियों से अलग रखा है, ये तेरा बहुत बड़ा शुक्र है। और शुक्र बजा आवरी का मेरे भाइयों मतलब ये नहीं है कि हम सिर्फ जुबान से कहते, बल्कि हमारी ये तंदुरुस्ती वाली जिंदगी अल्लाह की इताअत की तरफ आए, अच्छे अखलाक की तरफ आए, लोगों की मदद के लिए आए। अगर ये ना हुआ मेरे भाइयों, तो फिर आप सोचिए कि हम आखिर क्या कर पाएंगे इस जमाने में, तंदुरुस्ती की जमाने में, सेहतमंदी की जमाने में। मुझसे नमाज नहीं पढ़ी जाती, मुझसे लोगों की मदद नहीं की जाती, मुझसे लोगों के साथ अच्छे सलूक नहीं किए जाते, तो फिर आखिर क्या अंदाजा है आपका, जब आप बीमार होंगे, आप चल नहीं पाएंगे, आप उस वक्त नमाज पढ़ पाएंगे? जब आपको रातों को नींद ही नहीं आएगी रात को 2-3 बजे तक, तो आप क्या फजर में उठ पाएंगे? अगर आप खुद ही महरूम हो जाएंगे अल्लाह की नेमतों से, हाथ से, पांव से, तो आप लोगों की मदद कब करोगे मेरे भाइयों? इसलिए आपसे गुजारिश है, आप इस तंदुरुस्ती की कदर कीजिएगा, इसको इरान तुरान के अंदर, गफलत के अंदर बर्बाद न कीजिए, रातों को बर्बाद न कीजिए। इस वक्त मेरे और आपके खालिक की तरफ से मुझे और आपको जो तंदुरुस्ती मिली हुई है उसकी कदर कीजिए। हम अपनी रातों को बर्बाद करते हैं दोस्तों के साथ मजलिस बाजी के अंदर, मोबाइल के अंदर, अपने औकात को बेहुदा चीजों के अंदर बर्बाद कर देते हैं। मेरे भाइयों, ये जिंदगी दोबारा नहीं मिलने की है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये इरशाद है कि पांच चीजों से पहले गनीमत समझ लीजिए, अगर वो चली गई तो फिर आपके लिए मुश्किल हो जाएगी मामला, आपका मामला ही मुश्किल हो जाएगा। अल्लाह के रसूल ने फरमाया, इस जिंदगी को गनीमत समझिए कबल इससे कि मौत आपका इस्तकबाल करने के लिए आपके घर पर खड़ी हो जाए। मौत से पहले जिंदगी को गनीमत समझिए, जो कुछ हुआ है अभी भी आपके लिए तलाफी का वक्त है, अगर आपकी जिंदगी बाकी है। जिंदगी की जब शाम हो जाएगी और आपका सूरज गुरूब हो जाएगा, फिर आपके लिए न दुनियावी एतबार से कुछ काम करने की ताकत रह जाएगी और न आखिरत के एतबार से आप कोई तैयारी कर पाओगे। इसलिए तो जिंदगी मिली है, इस जिंदगी को गनीमत समझकर दुनिया और आखिरत को कामयाब बनाने के अंदर अपने औकात को इस्तेमाल करने की कोशिश कीजिएगा। अल्लाह के रसूल ने आगे फरमाया कि ये जो
आपको सेहत मिली है, इस सेहत की कदर कर लीजिएगा, उसको गनीमत समझिए, इससे पहले कि आप किसी बीमारी के अंदर मुब्तला हो जाओ। बीमारियां मेरे भाइयों ऐसी चीज है कि जब बंदा उसमें फंसता है तो फिर उसके लिए निकलना बहुत मुश्किल तरीन हो जाता है। ये सेहत मामूली मत समझिए मेरे भाइयों। अगर आपको इसका अंदाजा नहीं हो रहा है इसलिए कि आप ऐसे माहौल में जिंदगी गुजार रहे हैं जहां अच्छे भले लोग रह रहे हैं, भले चंगे लोग रह रहे हैं, जो घूम रहे हैं, खाप रहे हैं, पी रहे हैं। मेरे भाइयों, आपके शहर के अंदर बड़ी बड़ी हॉस्पिटल मौजूद है, आप कभी उसका चक्कर लगा लीजिए, आपको आपकी जिंदगी की कदर हो जाएगी उसकी। आप कभी सिविल चले जाइए, लोग खून के आंसू रो रहे हैं इस वक्त, खून के आंसू रो रहे हैं। सुबह 3 बजे सिविल के दरवाजे पर पहुंचते हैं और उसकी बीमारी के इलाज के लिए उसका नंबर शाम को 6 बजे आ रहा है। अब अंदाजा लगाइए, एक तो मजबूरी यह है कि हाथ में पैसे नहीं है, जिंदगी को कमाने के अंदर सर्फ की नहीं है, गफलत के अंदर, बेहुदा चीजों के अंदर पूरी सर्फ कर दी है और बुढ़ापे के दहाने पर आकर बीमारी ने पकड़ लिया है। अब बीमारी के इलाज के लिए पैसे तो है नहीं, लामहाला सरकारी अस्पताल में जाने की नौबत आएगी और वहां की हालत इतनी भयानक है मेरे भाइयों कि आप डॉक्टर मौजूद है, सब कुछ है, लेकिन चूंकि आपके पास पैसे नहीं है और आप फ्री में इलाज कराना चाहते हैं इसलिए रात को 3 बजे पहुंचते हैं, लेकिन इलाज के लिए आपका नंबर 6 बजे शाम को आता है और इस कदर जिल्लत आमेज जिंदगी गुजारते हैं मेरे भाइयों कि आप उसका अंदाजा नहीं लगा सकते। इसलिए आपसे गुजारिश करता हूं, अगर आपको आपकी जिंदगी का एहसास नहीं हो रहा है तो आप कभी हॉस्पिटल का चक्कर जरूर लगाइएगा। आपको इस वक्त आपकी दिमाग के अंदर जितनी चीजों की तमन्ना हो रही है ना कि मैं ये चीजें ले लूं, मुझे ये हासिल हो जाए, गाड़ी आ जाए, बंगला आ जाए, मेरे पास पैसे आ जाए, मेरा मकाम और लेवल बढ़ जाए, मेरे भाइयों यकीन के साथ कहता हूं एक मर्तबा अगर आप चक्कर लगाएंगे ना तो आपको फिर आफियत की तलाश हो जाएगी और वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो फरमान याद आ जाएगा जब एक सहाबी रसूल ने आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये पूछा था कि अल्लाह के रसूल जब मुझे अल्लाह के सामने मांगने की नौबत आए तो मैं क्या मांगू। उस वक्त अल्लाह के रसूल ने ये कहा था कि मेरे प्यारे सहाबी, अगर अल्लाह के पास मांगना हो ना तो आफियत का सवाल करना, आफियत मांगना, इसलिए कि अगर आफियत मिल जाएगी ना तो सब कुछ मिल जाएगा। आप तसव्वुर कीजिए, आपके पास गाड़ी है, बंगला है, पैसे हैं, इज्जत है, सब कुछ है, मुआशरे के अंदर आप लोग आपको सलाम करते हैं, लेकिन आप अगर किसी बीमारी के अंदर मुब्तला है तो ये सारी की सारी चीजें दरी की दरी रह जाएगी। इसलिए इसकी कदर कीजिएगा मेरे भाइयों, मामूली ना समझिएगा। ये तो मैं आपको सरकारी अस्पताल की बात करता हूं, आपके शहर की सबसे एक्सपेंसिव जो अस्पताल है, महंगी तरीन अस्पताल है, आप जायदेश चले जाइए, आप एचसीजी चले जाइए, आप अपोलो चले जाइए, खून के आंसू रोते हुए लोगों को देखा मेरे भाइयों। लोगों के पास पैसे भी है, सब कुछ है, लेकिन वो ऐसी बीमारी के अंदर मुब्तला है कि खाने से महरूम है, उनके पेटों के अंदर गिजाएं मुंह से नहीं उतारी जा रही है बल्कि जिस्म के किसी और हिस्से के अंदर सुराख किया हुआ है और सिर्फ लिक्विड डाला जा रहा है। अल्लाह का शुक्र भी बजा लाइए कि अल्लाह ने हमको ऐसी बीमारी से महफूज रखा। इसको मामूली ना समझिए, जो बीमारी उसको है वो मुझे भी हो सकती है, मेरे ऊपर कोई सुरखाब का पड़ लगा हुआ नहीं है और मेरी जिंदगी भी कोई इतनी अच्छी नहीं है कि अल्लाह मेरी पकड़ ना करे, लेकिन ये तो अल्लाह की तरफ से ढील है कि मेरा बंदा है आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों, परसों नहीं तो एक हफ्ते, एक महीने, एक साल के बाद मेरे दर पर आकर अपनी जिंदगी को ठीक कर लेगा। इसलिए अल्लाह की तरफ से मोहलतें मिल रही है मेरे भाइयों, इस मोहलत को, इस ढील को आप ये ना समझे कि मेरा अल्लाह मुझसे बेखबर है। हमारा रब हमारी जिंदगी के बाब में हमसे ज्यादा जानने वाला है। इसलिए मेरे भाइयों, मैं आपसे बार बार आज एक ही चीज की गुजारिश कर रहा हूं, अपनी इस तंदुरुस्ती वाली जिंदगी की कदर कीजिएगा। अगर किसी बीमारी में फंस गए ना तो सारी जिंदगी की खुशियां, सारा आराम, सारा ऐश धरा का धरा रह जाएगा और आप जिंदगी की ऐसी दहलीज पे खड़े हो जाओगे कि ऐसे मौके पर शायद जिस चीज की अल्लाह ने तमन्ना करने को मना किया है वो आप करने लग जाओ।
लोग मौत को तलाश कर रहे हैं कि काश के ऐसी बीमारी से अच्छा है हम मौत में मुबतला हो जाए। लोग जब इलाज के बाद रिसेप्शन पर पहुंचते हैं तो उनके पास पैसे नहीं होते हैं, वो आजीजी करते हैं, लजाजत करते हैं, रोते हैं। मेरे भाइयों, लेकिन वो लोग कोई इसे गमखार नहीं है कि आपकी आपके रोने को देखकर आप पर रहम कर लेंगे, गमखारी कर लेंगे। वो बिजनेस चला रहे हैं, आपने उनसे इलाज कराया है, उसके पैसे देने पड़ेंगे आपको। लेकिन चूंकि आपके पास पैसे भी नहीं है, इसलिए अल्लाह के रसूल ने ये फरमाया था कि मालदारी को गनीमत समझिए इससे पहले कि कोई फक्र और फाका और गुर्बत का जमाना आपके ऊपर आन पड़े। पैसे को ऐसे ही ना उड़ाइएगा। ये मोबाइल 10-15 हजार की जरूरत से चीज, जरूरत पूरी होने वाली चीज है, बावजूद इसके हम ईएमआई के ऊपर मोबाइल महंगे से महंगे तरीन खरीदते हैं। क्या जरूरत है आपको मेरे भाइयों, क्या जरूरत है? मालदारी दिखाने की चीज नहीं है, मालदार होने की चीज है मेरे भाइयों। हम लोगों को मालदारी दिखाने का ढोंग करते हैं कि मेरे पास आईफोन है, मेरे पास रिबॉक के शूज है, मेरे पास रिबॉक और एडिडास का मेरे पास जैकेट है। ये दिखाने की चीज नहीं है, मालदार बनने की चीज है। जो आदमी दुनिया के अंदर मालदार दिखाने का ढोंग करता है, वो आदमी आज नहीं तो कल गुर्बत के ऐसे दलदल में फंस जाता है मेरे भाइयों कि फिर वो लोगों के सामने हाथ फैलाता फिरता है। इन पैसों को मामूली ना समझिएगा। हफ्तों के ऊपर एसी ले ली, गाड़ी ले ली, हफ्तों पे हफ्ते, जब जिंदगी, जब महीना खत्म होता है तो आपकी जो आमदनी है उसमें से आपका 80% हिस्सा ईएमआई के अंदर चला जाता है। ये इस जिंदगी का, इस जमाने का सबसे खतरनाक मेरे भाइयों रोग है। इसको, इससे बचने की कोशिश कीजिएगा। अपनी जरूरतों को महदूद कीजिए, वक्त को लगाइए दुनिया और आखिरत को कमाने के अंदर। पैसे बहुत बड़ी नेमत है, उसका बेदरक इस्तेमाल न कीजिएगा। मैं फिर ये कहता हूं, जाइए आप ऐसी जगहों पर जहां लोगों को सेहत की जरूरत है, जाइए ऐसी जगहों पर जहां लोग पैसे के लिए मेरे भाइयों इज्जतों का सौदा कर रहे हैं, ताकि आपको पता चले पैसे क्या चीज है। आपसे गुजारिश है मेरे भाइयों, अल्लाह की तालीम, अल्लाह के रसूल की तालीमात की तरफ आइए। इन 5 जुमलों को याद करके जाइए ताकि आप अपनी जिंदगी को बदलने की कोशिश करो। जिंदगी को गनीमत समझो मौत से पहले, सेहत और तंदुरुस्ती को गनीमत समझो मेरे भाइयों बीमारी से पहले। और इसी तरह अपनी जो ये फ्री जिंदगी है, किसी मशगूली वाली जिंदगी नहीं है, उसको गनीमत समझो किसी ऐसी मशगूली के अंदर आ जाने से कि फिर आप कुछ काम ही ना कर पाओ। और इसी तरह ये नौजवानी को गनीमत समझो बुढ़ापे आने से पहले। एक मर्तबा मेरे भाइयों ये जवानी की शाम डल जाएगी और बुढ़ापा आपके घर कर बुढ़ापा आपके ऊपर छा जाएगा, फिर आप कुछ न कर पाओगे मेरे भाइयों। और इसी तरह ये मालदारी को गनीमत समझिए, माल को, पैसों को गनीमत समझिए गुर्बत और गरीबी आने से पहले। और इन तमाम चीजों के लिए मेरे भाइयों इस्लामी तालीमात को अपनाइए, खास तौर पर दुआओं का एहतमाम कीजिए, खास तौर पर दुआओं का एहतमाम कीजिए। सुबह की दुआएं, शाम की दुआएं, दोपहर की दुआएं पढ़ने का एहतमाम कीजिए। ऐसे जमाने के अंदर दुआएं मेरी और आपकी हिफाजत कर सकती है। हजरत उस्मान गनी रदी अल्लाह तआला अन्हु के साहबजादे गालिबन अबान या अयान उनका नाम है, वो ये फरमाते हैं, खुद वो इस रिवायत के रावी है, वो फरमाते हैं कि अगर किसी बीमारी से बचना चाहते हो तो सुबह में 3 मर्तबा बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यदुर्रु मा इस्मिही शैउन फिल अर्ध वला फिस समा व हुवस समीउल अलीम 3 मर्तबा पढ़ लीजिए, आप मोहलिक बीमारी से बच जाएंगे। एक जमाना ऐसा आता है कि उनके ऊपर लकवा पड़ जाता है, वो लकवा की बीमारी में मुबतला हो जाते हैं। सहाबा उनके पास आए कि और ये कहा कि हजरत क्या बात है, जिस रिवायत को आप नकल करते हो, आपने ये कहा था कि अगर आप ये दुआ पढ़ोगे तो आप मोहलिक बीमारी से और अचानक की बीमारी से बच जाओगे, आखिर आप ये लकवे की बीमारी में मुबतला कैसे हो गए? वो सहाबी ये फरमाते हैं कि आज सुबह में मैं ये दुआ पढ़ना भूल गया था, गालिबन अल्लाह की तरफ से दुआ न पढ़ने की वजह से आज मैं इस बीमारी के अंदर मुबतला हो गया। दुआओं को मामूली न समझिए। ये दुआ मैंने जो आपके सामने पढ़ी है, हमेशा उसका मामूल बना लीजिए। सुबह में, नमाज के बाद, रात को सोते वक्त अल्लाह बीमारियों से हिफाजत फरमाएगा और अचानक की मौत से भी हिफाजत कर मेरे भाइयों अल्लाह से मांगिए। इसलिए कि अगर अचानक मौत आ गई तो आप अपनी जिंदगी की सफाई नहीं कर पाओगे।
लोगों के हुकूक बाकी होंगे, अल्लाह के हुकूक बाकी होंगे, क्या करोगे मेरे भाइयों ऐसे जाकर। इसलिए अल्लाह से दुआ कीजिए कि अल्लाहुम्मा इन्ना नऊदुबिका मिन फुजातिल मौत, मैं अचानक की मौत से आपसे पनाह मांगता हूँ। अल्लाह से अचानक की खैर भी मांगिए, अचानक के शर से हिफाजत कीजिए। अल्लाहुम्मा इन्ना नसअलुका मिन फुजातिल खैर व नऊदुबिका मिन फुजातिल शर व नऊदुबिका मिन फुजातिल मौत। इस तरह की दुआएं अल्लाह से मांगिए जो अल्लाह के रसूल ने मांगी है, उन अल्फाज में मांगिए ताकि उसमें और असर पैदा होगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ करते हैं कि अल्लाह मेरी और आपकी सेहत की भी हिफाजत फरमाइए और जो भी अल्लाह की नेमतें अल्लाह ने हमको अता की है उसे कदर करने की तौफीक अता फरमाए। वा आखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।